हेलो गाइस, आपका बाबा मेडिकोस ज्ञान में स्वागत है। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब। हेलो गाइस, आज हम बात करने जा रहे हैं कफ की। कफ जो होती है, कफ की प्रॉब्लम, ये फेफड़ों में कफ जमा होना, छाती में कफ जमा होना, बार बार बलगम आना, नाक के बार बार पानी आना। और इसके कॉजेज होते हैं वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, जीआईटी इन्फेक्शन और स्मोकिंग और पोल्यूशन और एलर्जी। ये इसके कॉजेज़ है जिससे हमें बहुत ज़्यादा कफ होती है। और आगे का इस बात करने जाते हैं जो इसके हैं सिम्टम्स के बारे में। वो जो होते हैं वो होते हैं वीजिंग, हार्टबर्न, ब्रेथ शॉर्टनेस, स्टिफनेस इन नोज और कफ और होरनेस इन वॉइस। ये जो होते हैं ये हैं हमारे सिम्टम्स। इनके कारण हमें कफ की प्रॉब्लम होती है, बहुत ज़्यादा चांसेस है ये सिम्टम्स से। कफ ट्रीटमेंट, ये पहली है वसाका। ये हिमालय की होती है, ये स्पुटम को दूर करती है कफ वाली को। ये 5 ml हमें दिन में 3 टाइम खाना चाहिए। और कफ ट्रीटमेंट, ये होता है हिमालय का हमारा कफलेट। ये भी हमें 5 ml दिन में 3 बार हमें लेनी चाहिए। और आगे का इस बात करते हैं हम स्ट्रेप्सिल्स। ये ज़्यादा बहुत कोल्ड के सीज़न में यूज़ की जाती है। होती है स्ट्रेप्सिल्स, जिसमें डेस्टोमेथोर्फन होता है। ये भी मार्केट में मिल जाती है, अवेलेबल होती है। कफ ट्रीटमेंट आ गया है जो बहुत बढ़िया रिजल्ट है जिसका मेडिसिन है एस्कोरिल। ये हमारा सिरप है, बहुत बढ़िया। 5 ml दिन में लेनी चाहिए ये। और आगे आता है टोरक्स। ये भी हमें दिन में 3 बार लेना चाहिए। और आगे बात करते हैं कफ ट्रीटमेंट की। ये कोरेक्स है, ये मेडिकल से मिल जाती है पर डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से मिलती है। ड्राई कफ को दूर करती है, दिन में 3 बार लेनी चाहिए ये भी। आगे थे बेनाड्रिल। ये तो डॉक्टर बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब करते हैं मेडिसिन। इसका रिजल्ट बहुत बढ़िया, हमें दिन में 3 बार पीनी चाहिए। आगे बात करते हैं गाइस मुंटेर एलसी। ये हमें ठंड में यूज़ बहुत ज़्यादा मेडिसिन होती है। मुंटेलो कास्ट सोडियम स्लीवोसिट्रिजिन, दिन में 2 वीडियो मेरा, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू। और बेल आइकन को दबाइए। थैंक यू।